जब तक मैं ना कहूँ तब तक गेट मत खोलना, कुछ भी हो तो। समझ गए? वो पकड़ने आ रहा है, एक बारी रुको, एक बारी रखो। सामान हटावांगे इतों। लक्ष्य कूलर वाले कमरे से भाग जाओ, कूलर बंद करो फटाफट, फटाफट नीचे जाके कहना कूलर बंद करेंगे। इधर ऊपर ना चढ़ दे यार, खिड़की खुली हुई है। परे हो जा गोरू, परे हो जा। परे रखो भाई, डर लगता है। मैं जूम कर लिया कैमरा। चंदन गोयर, चंदन की रहा खतरनाक है ये। हल्का जिहा बैक्टीरिया ਹੁੰਦਾ ਇਹਦੇ ਮੂੰਹ 'ਚ। ਭਾਈ ਸਿੱਧੀ ਕਰਿਓ ਉਹਨੂੰ। ਭਜਾ ਕੇ ਸਾਹ ਚੜਾਤਾ। 2 ਮਿੰਟ ਰੁਕੋ। ਚੰਦਨ ਗੋਇਰ ਕੱਟ ਕੇ ਦੁਬਾਰੇ ਬਣਾਉਂਗੀ।